لك الحمد يا رب العالمين والصلاة والسلام على سيد أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون والحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى أوفي مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وجاب سوى الكرم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللہ جل وعلا کی بارگاہ سمدیت میں انتہائی عاجزانہ حمد و ثنا کا نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے بعد حضور نبی رحمت ختمی مرتبہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عرفہ و علی شان میں انتہائی عاجزانہ درود و سلام روزانہ پیش کرنے کے بعد واجب الاحترام سبیل احتشام آباب ذیقبار رب ذوالجلال کا احسان عظیم جس مالک کائنات نے نماز مغرب با جماعت ادا کرنے کے بعد ہم سب کو قرآن و سنت کی سمجھ بوجھ اور فہم کے لیے یہاں اپنی بارگاہ جلال میں بیٹھنے کی توفیق عطا کی خدا تعالیٰ بے ازل ہم سب کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ ذوالجلال میں قبول و منظور فرمائے اور قرآن و سنت کا فہم نصیب فرمائے قرآن و سنت کے نور سے ہمارے دلوں کو ہمارے ذہنوں کو ہمارے افکار کو روشنی اور تازگی نصیب فرمائے ساری زندگی قرآن و سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے رب ذوالجلال یہ دعائیں ہمارے لیے ہماری اولادوں کے لیے بلکہ تا قیام قیامت ہماری نسلوں کے حق میں قبول و منظور فرمائے اور ہم سب کو مسجد کے ساتھ علم اور علماء کے ساتھ وابستگی نصیب فرمائے بحمد تعالیٰ مخدوم اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد عاشق سلطانی صاحب آپ کی محبت اور آپ کی حکم پر میں یہاں بلا سے خدمت ہوں رب ذوالجلال آپ کو مجھے ہم سب کو کریمہ کا صلی اللہ علیہ وسلم کے درے والا صحیح معنوں میں گدائی نصیب فرمائے آپ نے یہ خوبصورت معانہ درسِ قرآن کا جو اہتمام شروع کیا ہے اور اہتمام کیا ہے اور ہر مہینے انشاءاللہ آپ ایسا خوبصورت
इंतजाम और एहतमाम करते रहेंगे। आपके हाथ में और हम सब के हाथ में इंतहाई जरूरी है, बिलखसूस आज के इस फिक्र दौर में याद रखें कि कुरान सुन्नत का पैगाम है और कुरान सुन्नत का फैजान है कि आज हमारी इज्जतें हैं, आज हमारी तौकीर है। कुरान सुन्नत और करीम अकरम की गुलामी जिसे मुयस्सर ना हो, दुनिया कायनात का भी मालिक व मुख्तार हो, हकीकत यह है कि रब्ब ज़ुल जलाल की निगाह में उसकी इतनी भी कदर कीमत नहीं जितनी खनासत पे बैठने वाली मक्खी के वजूद पर दो परों में से एक पर की कीमत है। रब्ब ज़ुल जलाल ऐसे इंसान को जो करीम अकरम की गुलामी को कबूल न करे उसे न दुनिया में कोई इज्जत अदा करता है और न आखिरत में कोई इज्जत अदा करता है। हाँ, जब अपने आप को इंसान हुजूर के दर पे झुका देता है और हुजूर को सही मानों में अपना आका और मौला और मुख्तार और मालिक तस्लीम कर लेता है तो रब्बे ज़ुल जलाल कुरान मजीद में खुद उनकी अज़मत को बयान करते हुए इरशाद फरमाता है وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَٰكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ۔ یہ ساری عزتیں رب ذو الجلال کے لیے ہیں اور اس کے مصطفیٰ کے لیے ہیں۔ فرمایا جو مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزتوں کا انہیں مالک بنا دیا۔ وَلَٰكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ، اور وہ لوگ کے جو حضور کی غلامی کو اختیار نہ کریں، صحیح معنوں میں تسلیم نہ کریں اور حضور کی غلامی کا تناقا اور پٹا اپنے گلے میں نہ پہنے، فرمایا کہ وہ اس معنی کو اور اس مفہوم کو اس مقام کو ہر کسی نہیں سمجھ سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کا فہم اور ان سے تدبر کی صلاحیت مسلم کر رکھا ہے، اور جو حضور کا قریب علیہ السلام کا غلام بن جائے، ریڑھی باندھ دیا ہو، اسے اپنی قدر کی ادا سے دیکھتا ہے اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمتیں اس ایسے شخص کا بھی استقبال کرتی ہے دنیا اور آخرت میں وہ عزتوں سے اور تعظیم و توقیر سے مالا مال کیا کرتا ہے۔ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بڑا معروف وہ حدیث شریف موجود ہے جسے حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں۔ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے غلاموں کو اپنے پاس بٹھا کر مسجد نبوی شریف کے اندر دین کی اہمیت اجاگر فرما رہے تھے اور انہیں رب ذو الجلال کا دین سکھلا رہے تھے اپنی نگاہوں سے، اپنی زیارت سے اور اپنے میٹھے میٹھے بولوں سے، اور ان کے دلوں کی آبیاری فرما رہے تھے، زخم اتار رہے تھے اور ان کے دلوں کو مجلا شفا مقفا فرما رہے تھے اور ان کے سینوں کو حقیقی معنوں میں اپنا مدینہ بنا رہے تھے۔ اس دور کے اندر کریم آقا علیہ السلام نے جب کہ آپ قرآن مجید فرقان حمید کی آیات تجیبات اور احکامات سکھلا رہے تھے، صحابہ کرام علیہ رضوان نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری اس محفل اور ہماری اس مجلس کی کیا قدر و قیمت ہے؟ جیسے کہ آج آپ اور میں بیٹھے ہیں، حضرت قبلہ نے ہر بہانہ یہ انتظام کر رکھا ہے، درس قرآن کا خیمہ سجاتے ہیں اور آپ کو بھی اس قافلے کا مسافر بنا لیتے ہیں، آپ بھی جھوٹ کر جھوٹ تشریف لے آتے ہیں اور دین کو سیکھنے کے لیے ذوق و شوق کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری اس قافلے کی کیا قدر و قیمت ہے؟ کیا اس کی منزلت ہے؟ رب ذو الجلال کی نگاہ میں اس کی کیا ویلیو ہے؟ تو فرمایا کہ اس وقت رب ذو الجلال کے فرشتے ڈھونڈ ڈھونڈ کر اور تلاش کر کر کے ایسی محافل کو ڈھونڈتے رہتے ہیں، تلاش کرتے رہتے ہیں، سیاحت کرتے ہیں، انہیں اور کوئی مقام اتنا پسند نہیں آتا جتنا یہ مقام پسند آتا ہے جہاں پہ رب ذو الجلال کا قرآن سیکھا جا رہا ہو اور سکھایا جا رہا ہو۔ ایسی مجلسوں کو اور ایسی محافلوں کو تلاش کرتے ہیں اور تلاش کر کے وہ بھی ایسی مجلسوں کے اندر خود آ کر موجود ہو جاتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں اور اپنے کوئی دنیا کے اندر بہت ساری نیک اعمال ہیں کیے جا رہے ہیں، کیے جاتے رہیں گے انشاء اللہ العظیم، وہ تلاش کرتے ہیں اور بالآخر وہ مقام اور وہ محافل اور وہ مجالس کے جہاں پہ قرآنی احکامات سکھلائے جا رہے ہوں انہیں محبوب رکھتے ہیں، انہیں پسند کرتے ہیں اور پھر وہاں پر آ کے بیٹھ جاتے ہیں۔
फरिश्ते जानते हैं कि अल्लाह की निगाह में क्या मकाम और मर्तबा क्या है, वो सारे मकामात को छोड़ते हैं और ऐसे मकामात पे आके बैठ जाते हैं। और एक और रिवायत में आता फरमाया कि मुसलसल रब पे सुर जलाल के अनवारों के जब याद बरसते रहते हैं और इतनी इस कदर के अनवारों के जब याद होती है कि सकारात के अलावा जिन्नों इंस के अलावा मखलूकात उन्हें देखती है, महसूसात करती है, अपने महसूस करने के बाद अपने सीनों के अंदर उतारती है। अल्लाह के अगर अल्लाह तुम्हारे बता रहा है यही जवाब ये पर्दे उठा दे तो सियाबत ऐसी महफिलों से कभी अपने घर में वापस आ जाओ। दरहकीकत इंसान का जितना दिल रकीक होता है, अल्लाह से जितना दिल जुड़ा होता है, वो इन अनवारों में जल याद को उतना महसूस करता है। और जितने पर्दे पड़े होते हैं और जितने जंग चढ़े होते हैं, हम बैठते हैं ये तो बहाना माफिले मार के, ऐसे भी आवाज होंगे कि जिनको ये दौलत नसीब होती होगी वार हफ्ते में एक मरतबा जब इमाम साहब खुतबा देते हैं मुकम्मल तकरीर समाप्त करते हैं मुकम्मल बयान समाप्त करते होंगे, शायद उनको भी इतबार को जल्द याद करती हुई महसूस ना हो। इसकी वजह क्या है, हम दुनिया में इतने डूबे हुए हैं और इतने मसरूफ हैं और इतनी शिद्दत के साथ दुनिया को अपनी जात पर गालिब कर रखा है कि ये जब इतबारों के जल्द याद और लुत्फ की रयात की बरखा बरसती है हमें महसूस नहीं होता, हम उन्हें महसूस नहीं कर सकते, बेचार नहीं पाते। अगर हकीकत ये दिलों का जंग है और दुनिया के अंदर हमारी इतनी बरकतनी है कि दुनिया हमें इतना अपनी तरफ लुभा रही होती है और हम इतना दुनिया के लिए बेचैन होते हैं और इसकी मोहब्बत में इतने वरसता होते हैं और इतने गिरफ्तार होते हैं कि ये दोबारा तो जल्दी याद महसूस नहीं कर पाते। लेकिन जब अपने दिल को मुसलसल छोड़ना शुरू कर दे, इब्तिदा मुशक्कत बर्दाश्त करनी पड़ती है और इब्तिदा दिल को लगाना पड़ता है, ना दाएं देखे ना बाएं देखे, मुसलसल हमें खौफ फिक्र के साथ हर हर लफ्ज को सुनना पड़ता है, फिर सोचना पड़ता है, तफक्कुर करना पड़ता है, तदब्बुर करना पड़ता है, गौर-ओ-होश करना पड़ता है और इस समंदर के अंदर उतरना पड़ता है। हम जब मेहनत करते हैं, रियाजत करते हैं, लगन के साथ बैठते हैं, सुनते हैं, तो फिर दिल रकीक होना शुरू हो जाता है और अल्लाह ताला की अखबारों के जल्दी याद फिर उतनी महसूस होने लगती है। आज आपके लिए ये दावत फिक्र है कि इस पुरफिकर दौर के अंदर आप और मैं कुरान सीखने और सिखाने के लिए यहाँ पर हाजिर खिदमत है। शुरू तो चाहिए कि हर एक आयत और उसका एक एक माना कम से कम चलो यार इसकी तफसीर नहीं, तशरीहात नहीं, तौजीहात नहीं, अखबार नहीं और इसकी जो मानी और मफाहिम है उस तरह तो हम न जान सके कि जिस तरह सैयद आला हजरत ने जाना। आज आपका भी मुबारक, जिस तरह आपने बेचाना, जिस तरह आप हो नजर हुए और जिस तरह आपने मारिफ और उनके निकाल को चुना और अपने दिल के अंदर जगह दी, फिर किताबों के अंदर, फिर अपने कलम के जरिए से बात की। आज 103 साल गुजर चुके हैं, एक सदी से ज्यादा गुजर चुके हैं। कौन सी ऐसी ताकत है, कौन सी ऐसी वजह है, किसी को अपने दादा और दादा चढ़ता था, अब तो ऐसा भी जोर आ गया, मैं ये बात कहा करता हूँ, लोगों को अपने माँ बाप का नाम भूल जाता है, ना माँ का याद रहता है, ना बाप का नाम याद रहता है। मेरे बड़े अजीज है, बड़े करीबी बुजुर्ग है और मेरे बुजुर्गों में कोई शुमार होता है। उस शरफ दौर में पुराने जब शनाख्ती कार्ड खत्म हुए और नए शनाख्ती कार्ड का इजरा किया गया, वो नया शनाख्ती कार्ड बनवाने के लिए गए तो उसने पूछा आपकी वालदा का क्या नाम, वो पूछता ही रहा। उसने 8-10-15 मरतबा पूछा, बिल आखिर उन्हें वहां से निकाला उस किताब से, कहता मैं सोचता रहा कि मेरी माँ का नाम क्या है। और 1-2 घंटा मुसलसल पैदल चलता रहा, कहीं जाकर फिर जब घर के करीब पहुंचा, हाँ मुझे वालदा का नाम याद आया कि मेरी माँ का तो ये नाम। हम कहां भूले बैठे, जिस माँ ने अपने खून को दूध बनाकर एक एक कतरा पिलाया हो ममता के साथ, उसका भी नाम तो भूल सकता है। जी हाँ भूल सकता है, ये दुनिया है, हम इस पुरफितर दौर से गुजर रहे हैं। फिर कौन सी ऐसी रूहानी ताकत है कि जिसने हमारे दिलों को सैयदी आला हजरत की दहलीज और उनके कवाब से और उस कुंडी के साथ बांध रखा है। आला हजरत का नाम आता है वो दिन में चलने लगता है। 103 साल माशाल्लाह आज गुजर गए, अल्लाह अकबर, कैसी खूबसूरत जिंदगी गुजारी आपने। कुरान और सुन्नत के साथ जुड़े तो दुनिया जानती है, दुनिया जानती है, अपना ईमान तस्लीम कर
करती है और हम सुन्नत से जो हट जाते हैं ना दुनिया को इज्जत पाते हैं ना आखिरत को इज्जत पाते हैं। यही तो मसूद अल्लाह ताला ने फरमाया अराइतल लजी युकज्जिब बिद्दीन, ऐ प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आपने नहीं देखा उस शख्स को जो कयामत के दिन को झुठलाता है। अल्लाह ताला ने ये आखिरी सूरा मुबारका है तरजीब के एतबार से जो कुरान मजीद चलता आ रहा है, जो दावत गौर फिक्र दी जा रही है और सवालिया अंदाज में रब सुन जरा ने इस सूरा मुबारका का आगाज किया, मैं क्या आपने नहीं देखा उस शख्स को जो कयामत के दिन को झुठलाता है इनकार करता है। इनकार करने वाले दो तरह के होते हैं। इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं नंबर एक वो इनकार करने वाला और कयामत के दिन को झुठलाने वाला जो मानता ही नहीं है कि मरने के बाद हमने जी उठना है, हमें फिर दोबारा से जिंदगी मिलेगी, फिर दोबारा से हमें कायम किया जाएगा, खड़ा किया जाएगा, कयामत का दिन बर्बाद होगा, हशर का मैदान सजेगा, हिसाब किताब होगा, कुर्सी राशि उतरेंगे, मिजान रखा जाएगा, आमाल तोले जाएंगे, अच्छाइयां और बुराइयां अलग-अलग अदा की जाएंगी, नेकों को जुदा कर दिया जाएगा और मुजरिमों को और जालिमों को अलहदा कर दिया जाएगा। मुमताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, जब अलहदा कर दिया जाएगा, एक तो है इसका इनकार करने वाला, इस सारी गज़ब का इनकार करने वाला कि कयामत नाम की कोई चीज नहीं है। और इमाम राज़ी फरमाते हैं दूसरा कयामत का इनकार करने वाला इससे ज्यादा खतरनाक है। एक तो ये है जिसे हम काफिर कहते हैं जो इनकार कर रहा है कि मैं क्या को नहीं मानता, इसके असरात इंसान की जिंदगी में क्या मुरतब होते हैं ये मैं दूसरा माना अर्ज कर दूं, फिर इसके असरात को बताता हूं कि जब कयामत के दिल दिल से जब कयामत के दिल का इनकार लाजिम आए या उस कयामत के दिन की अहमियत दिल में खत्म हो जाए तो फिर क्या असरात मुरतब होते हैं ये अर्ज करता हूं। दूसरे वो है कयामत के दिन को तो मानते हैं जैसा कि मुसलमान है, मोमिन है, हुजूर के कलिमा पढ़ने वाले हैं, कलिमा को मुसलमान आप और मैं हम सब मानते हैं कि कयामत का दिन बर्पा होना है, याद नहीं हम समझते हैं कि शायद कयामत मुझ पर नहीं मेरे कुछ ही पर वारिद होनी है, मैं ये ख्याल करता हूँ कि कयामत मेरे लिए थोड़ी होनी है, कयामत तो होनी है फुला के लिए, कयामत तो बर्पा होनी है फुला के लिए, मेरे को जनाबे अली मेरे लिए तो क्या मतलब बर्पा होनी कोई नहीं, चाहो चाहो होगी रहमत इनामत हो शफकत के साथ मुझे वहां पर उठाया जाएगा और साया दिया जाएगा। तो कयामत के दिन का इनकार तो नहीं करते इकरार करते हैं मगर हमारे आमाल है हर वो चीख चीख कर हमारा गिरेबान पकड़ के झंझोड़ के हमें कहते हैं क्या तुम्हें मरना नहीं है, क्या तुमने कयामत के दिन अल्लाह के हुजूर उसकी अदालत में खड़ा नहीं होना। इमाम राशि फरमाते हैं ये जो बंदा है इकरार करता है लेकिन अपने अमल के जरिए से अपने अखलाक के जरिए से अपनी जबान के जरिए से अपने आज़ा और जवारे के जरिए से अपनी जिंदगी गुजारने के तरस और जिंदगी गुजारने के तरीके से कोई कयामत का इनकार करता है ये उससे ज्यादा खतरनाक है। वो तो इनकार कर बैठे वो तो काफिर है, वो तो उन चीजों का इनकार करता है मगर ये ज्यादा खतरनाक है कलिमा भी पढ़ता है फिर तस्लीम भी नहीं करता, कलिमा खुद को पढ़ रहा है जबान से मगर अभी तक किसी ने अपनी जबान को मुसलमान नहीं किया, कलिमा को सुना है अपनी माँ से अपने बाप से काजी साहब से इमाम साहब से आलिम दीन से अपने कानों को फिर भी मुसलमान नहीं करता। ये दरज के जहां पर कुरान मजीद की तिलावत की जाए तो वहां से ना उछलते शैतान उठ जाता है, हमारे कुछ सीनों में कुछ ना कुछ कुरान जरूर मौजूद है, हजरत किबला पूरे कुरान शरीफ के हाफिज और मारी है, पढ़ते हैं तो एक लैब करती है समा बन जाता है, चलो यार हमें पूरा कुरान नहीं आता, कुरान की एक आयत तो आती है एक जुज तो आता है कुछ ना कुछ तो आता है, जब कुरान हमारे सीनों में मौजूद है और कुरान की बरकत है शैतान वहां नहीं रहता ना हुसर वहां नहीं होती, वो पाक हो जाता है वो मकाम पकीजा होता है जिस घर के अंदर रखा जाए जिस घर के अंदर कुरान शरीफ हमारा ईमान है ना इस बात पर जिस घर के अंदर कुरान शरीफ गिलाफ के अंदर लपेट के ताब में सजा के रख दिया जाए उसकी भी बरकत है, फिर उनकी
घर की जमीन पर अगर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी हो, लिखी हो, तो वहां कुछ ना कुछ नहीं बिगाड़ता। अल्लाह मुबारक बताया तस्मिया यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की करामत और अपने कलाम के एजाज को लोगों पे जाहिर करता है। मुझे बताएं फिर क्या वजह है कि आज हमारे सीनों में कुरान का कुछ ना कुछ जोश मौजूद है। अगर फिर भी ना बात इसके अंदर हिम्मत है, चुगली है, हसद है, शरारत है, इसके अंदर औरों के लिए बड़े ही खलीस और गलत किस्म के और नजस किस्म के पलीन किस्म के ख्याल मौजूद है, ओहाम है, गुमान है हमारे दिलों के अंदर। हमारा दिल क्यों मुसलमान नहीं हुआ? ये उससे ज्यादा खतरनाक है। एक तो बंदा मानता ही नहीं है, एक मानता भी है, तस्लीम करता है कि कयामत में बर्बाद होना है। इमाम राज़ी फरमाते हैं कि यहाँ पे मखसूस तो एक आदमी था लेकिन एक आदमी नहीं, एक कुफर यहाँ पर मौजूद है, एक कुफर का निजाम यहाँ पर मौजूद है जिसके बारे में अल्लाह ताला फरमाता है यार तुम्हें नहीं कहता अल्लाज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन जो कयामत के दिन को झुठलाता है, वो अपने अकीदा से झुठलाए या अपने अमल से झुठलाए। अकीदे से झुठलाने वाला काफिर है, मुशरिक है, बुतों का पुजारी है, और जो अकीदा का तो मानता है, नजरिया तो ठीक है, फिक्र तो दुरुस्त है, मगर अमल दुरुस्त है। हर रोज झूठ बोलता है, हर रोज दगा करता है, हर रोज झूठी कसम खाता है, हर रोज किसी को अपने जात के अंदर फांसता है, हर रोज किसी के भोले पन का मजाक उड़ाता है, तस्व उड़ाता है, रोज किसी के साथ दगे का मामला होता है। नमाज भी पढ़ते हैं, नमाज से उठ के जाते हैं तो नमाज की मुलाकात मस्जिद में छोड़ जाते हैं। वो दिन बात नहीं होता झुठलाने वाला और एक आमलन झुठलाने वाला। हम अकीदत को मानते हैं, आमलन नहीं कहता कि हम मानते हैं। और जब कोई इंसान अकीदत कयामत के दिन को झुठलाए आमलन कयामत के दिन को झुठलाए, अपने अफकार को दुरुस्त न करे, नजरियात को दुरुस्त न करे, अपनी जिंदगी के किबले को दुरुस्त न करे और खुद को दीन के ताबे न करे, अपने आज़ा और जवारे को दीन के ताबे न करे, अपनी आंख को, अपनी जबान को, अपने कानों को, अपनी नाक को, अपने हाथ पाओ सर की अफाकी मारों से लेकर पाओ के तलवों तक, जब इंसान खुद को दीन के ताबे न करे और अमल के जरिए से कयामत के दिन का इनकार करे तो इंसान बेबाक हो। एक कयामत है जो इंसान को दुरुस्त करती है, एक तालिबुल इल्म है, एक बेटा है, उसे मालूम है कि गलती करूंगा तो बाप सबूत करेगा। शकीन को डर है इस बात का कि अगर मैंने सबक याद न किया तो उस्ताद मारेगा, असीयत देगा, तकलीफ देगा अदब सिखाने के लिए। जब वो बेपरवाह हो जाए कि बाप ने मुझे कुछ कहना नहीं, उस्ताद मुझे हाथ नहीं लगा सकता, बाप अपनी मस्ती में लगा हुआ है और उस्ताद के भी हाथ मजबूरन बांध दिए गए हैं, फिर उस जब उसके जहन से और उसके दिल से खौफ निकल जाता है, उतर जाता है, फिर वो अपनी मनमानी करता है, फिर वो कभी कर लेता है कभी नहीं करता, फिर वो कभी याद कर लेता है कभी नहीं करता, उस्ताद का कहा मान लेते कभी नहीं मानता, कभी बाप को कोई इज्जत देता है कभी नहीं देता। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने घरों के अंदर अपने दुर्रे को लटका के रखो। बाप शफीक है, करीम है, सखी है, अल्लाह ताला ने इसके दिल में रहम डाला है, उसकी अदा से ये रहीम है, मेहरबानी करने वाला है। बाप के दिल के अंदर अपनी औलाद की जितनी शफकत और हरारत और गर्मी है और मोहब्बत है, जमाने की मोहब्बत में इकट्ठा किया जाए तो बाप की मोहब्बत से नहीं तोड़ा जा सकता, नहीं उसे मापा जा सकता, बेइंतहा है। लेकिन फिर भी सरकारे दो आलम नूरे मुजस्सम शफीए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अपने घरों के अंदर अपने दूल्हे को लटका कर उसका डर होना चाहिए आलमदार को, ताकि आमाल भी दुरुस्त रहे। अकीदा तो अल्लाह के फजल से दुरुस्त है, अमल उसका दुरुस्त रहे और कयामत के दिन का खौफ उसके जहन से कभी ना उतरे।
जब नहीं उतरेगा तो फिर वो किसी के साथ झूठ नहीं बोल सकता, दगा नहीं कर सकता, मार नहीं सकता, जुल्म नहीं कर सकता। अपनी छोटे बहन भाई को पढ़ो, वो विरासत से महरूम नहीं कर सकता, वो माल में सांप बन के नहीं बैठ सकता, वो बेटियों को युद्ध उतार नहीं सकता, वो जुल्म नहीं कर सकता, ना अपनों के साथ ना गैरों के साथ। उसे मालूम है, उसका अकीदा भी है, उसका जहन भी है, आमाल भी है उसके, और उसके आजा और जवारे हर रोज उसे याद कराते हैं कि तुझे मरना है, कयामत का दिन आ रहा होता है, और तुझे मिजान पर खड़े होना है, पुल सिरा से तुझे गुजरना है, अल्लाह के दायरे में तुझे जाना है, और किताबे ज़ीस्त और किताबे आयात को गले में तेरे लटका दिया जाना है। तुझे इसको पढ़ते हैं रामन का देवी हमारे इशारे, हमारे किनारे, हमारे ख्यालात से वो वाकिफ है, माशाल्लाह वो लागिर नहीं है। हमारे इशारों से, हमारे किनारों से आप ख्याल करके बोलेंगे तो फिर वो लिखेंगे ना, नहीं, वो तेरे और मेरे इशारात को लिखते हैं, किनायात को लिखते हैं। हम आपका इशारा अभी करते नहीं, गलब हरकत में होता है, उनका वसीम अल्लाह ने अता किया है। وكل انسان الزمناه طائره في عنقه فنخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه منشورا اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا। इस किताब चीज को, किताब हयात को जो गले के अंदर लटका दिया जाए, इस किताब को लटका दिया जाए, और शबाश के दिन निकालने के अशर के मैदान चलो पढ़ो इसे। जो जो कहा था, जो जो किया था, वो जिसको कोनी मारी थी, वो जिसको उंगली के साथ इशारा किया, वो जिसको ऊपर का इशारा करके कहा था गलत काम के लिए मारा, वो भी खड़ा होता, और किसी ने अगर चुटकी बजा के नेकी का काम भी किया था और इशारा किया था, वो भी निकाह होगा, उसकी जजा होगी। जब इंसान कयामत के दिन से खुद को बेनियाज कर लेता है तो फिर उसकी खराबियां क्या आती हैं, आगे जिक्र हो रहा है। तो और किया सूरत फातिहा पढ़ते हैं, वो तो ज़मीन और आसमान का मालिक है, वो तो कायनात के ज़र्रे ज़र्रे का मालिक है, लेकिन क्या करवाता है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम, तमाम तर हम्द और सताइश और खूबियां उस एक रब ज़ुल्जलाल के लिए है, वही हकीकतन मालिक है, जो सारे जहां को पाले वाला, बिना इम्तियाज पाले वाला, अर्रहमान अर्रहीम क्यों पालता है काफिरों को, मुशरिकों को क्यों देता है, क्यों शरीफ के बेटे और बुतों के पुजारी खाना खाकर सोते हैं, भूखे नहीं सोते। ना अर रहमान अर रहीम वो रब्बुल आलमीन निहायत मेहरबान है, निहायत रहम फरमाने वाला, साथ क्या रहा, वो मालिक के अर्ज़ो समा है, वो कायनात के ज़र्रे ज़र्रे का मालिक है, लेकिन अपना ताऊ सूरतुल फातिहा में जो कुरान को खोलने वाली है, जो बिल्कुल आगाज में कुरान का मुकद्दमा है, उसके अंदर अपना तआरुफ क्यों करवाया और कैसे करवाया, मैं वो सारे जहां को पालने वाला है, रहमान और रहीम है, किसी भूल में न रहता, किसी भूल में न रहता। मालिक यौमिद्दीन वो रोजे जजा का, वो कयामत के दिन का मालिक भी है, वो कयामत के दिन का मालिक है। फातिहा में कयामत के दिन का मालिक होना निस्बत देखो जी कयामत के दिन की तरफ, तो भूल ना जाए, तो काफिर ना भूल जाए, वो प्रश्न ना भूल जाए, वो कलिमा पढ़ने के बाद अपने दिल से उसकी हैबत और खौफ नाम का जो दिन है, उसकी हैबत को अपने दिल से और उसके जलाल को निकाल दे, उसे हर वक्त याद होना चाहिए कि मेरी अदालत में खड़ा होना है। आज मैं रिपोर्ट पढ़ रहा था, इसलिए कराची के अंदर 200-300 बंदों को जला दिया था, शायद इससे भी ज्यादा, उसको रिहा कर इंटरपोल के जरिए से दुबई से उसको पकड़ कर लाए, पैसा खर्च हुआ, वहां पर मेहनत हुई लोगों की, एजेंसियों की, और कुछ देर उसका मुकदमा चला, रात उसे आजाद कर दिया गया, रिहा कर दिया। कहां तक भाव, किसी ना किसी की तो बात लगनी है। जब कयामत के दिन को जो इंसान जितना भूल जाता है वो उतना दरबाज बन जाता है, और जिसके दिल पर रब रसूल जलाल के दरबार में खड़े होने हैबत और जलाल होता है, उसका दिल उतना रकीक होता है, आंखें उतनी बरसने वाली होती है,
दिल उतना नरम होता है, दीन से उतना लगाव और मोहब्बत होती है। और उसकी आगे अलामत अल्लाह ताला ने बयान फरमा दी, जो कयामत के दिन का इंकार करने वाला होता है, दीगर अलामात में से एक अलामत और इंकार उसका क्या है, फज़ालिकल नज़ीर यदुल यकीन, ये वही है लोग जो यदुल यकीन यकीन को धक्के देते हैं, यतीम से अपनी जान छुड़ाते हैं, यतीम की परवरिश नहीं करते, यतीम की कफालत नहीं करते, ज़ुल्म करते हैं। वो निजाम था, वो सिस्टम था इस तरह का। ज़माने जाहिलियत में अगर माँ बेवा होती तो बेटा मालिक और वारिस और शोहर बन जाता था, और बेखुसूस छोटे बच्चों की विरासत के ऊपर शाम बनकर बैठ जाते और हड़ा उठा जाते, उन्हें हक न दिया जाता, दो वक्त की रोटी न दी जाती, बल्कि उल्टा उनको गुलाम बना दिया जाता, खाते भी उन्हीं का और उनको अपना गुलाम बना कर। फजालिक अल्लज़ी यदुल यकीन, जिसके दिल में कयामत के दिन की होलनाकी और हैबत और कयामत के दिन उसके हुजूर खड़े होने का जलाल न हो, धक्के देता है, बुरा सलूक करता है उनके साथ। उलमा फरमाते हैं यहाँ पर यतीम के भी दो माना है, एक फिकही यतीम है, इसे शरई यतीम कहा जाता है, इस्तिलाही यतीम कहा जाता है। ये वो है कि बच्चा नाबालिग हो, बेटा है या बेटी, नाबालिग हो और उसके बाप का साया उसके सर से उठ जाए, जब तक वो बेटा और बेटी नाबालिग रहेंगे वो यतीम है, जब वो बालिग हो जाएंगे आप वो यतीम ना रहे। यतीम है वो शरी एतबार से, फिकी एतबार से और इस्तिलाही एतबार से, बुलूगत से पहले पहले उसका बाप फौत हो जाए, भले वो एक दिन ही क्यों ना हो, एक दिन का यतीम हो, एक घंटे का क्यों ना हो, वो यतीम होगा। जैसे ही बालिग हुआ अब वो शरई फिकही और इस्तिलाही यतीम ना रहा। लेकिन एक है लुगवी यतीम, लुगत के एतबार से ये यतीम का हमारी जबान में क्या माना है, यतीम तो अरबी का लफ्ज है, हमारी जबान में यतीम का क्या माना है, इसको कहते हैं लुगवी माना। तो लुगवी माना ये है किसी को बात ना सुनता हो, जिसका कोई दर्द बताने वाला ना हो, जिसको कोई अपने सीने से लाने वाला ना हो, जिसका कोई दुख और शोक का साक्षी ना हो, कोई संगीत कोई बेली ना हो, कोई दर्द बटाने वाला ना हो, खुशियों में शामिल होने वाला ना हो, उसको कहते हैं दुआवी एतबार से यतीम। और उलमा ने फरमाया ये जो यतीम है आज के दौर में, हम भी जो हालात देखते हैं, यतीम का माने का इतलाफ आज के बूढ़े बाप और बूढ़ी माँ में ज्यादा होता है। अम्मा की बात सुनने वाला कोई नहीं है, बाप के पास बैठने वाला कोई नहीं है, कमरे में बंद किया हुआ है, और वो इतनी आजादी नहीं है कि वो अपनी मर्जी से अपनी मर्जी की जिंदगी गुजार ले। मैंने बेशुमार ऐसे घर देखे, बेशुमार, दो चार पांच दस नहीं, बीस पच्चीस और तकब्बो करूं, ख्याल करूं, जेल में लाऊं तो न जाने कितने घर बन जाए। माँ एक घर में रहती है, बाप एक घर में रहती है, फिर शिकम यह है दो भाइयों का झगड़ा अपना है लेकिन माँ और बाप मिल नहीं सकते, बात नहीं कर सकते, ये फिर भी बात नहीं कर, ये हकीकी बात है। बेटा रखने के लिए तैयार नहीं है, वो बेटी के दरवाजे पर बैठे हुए माँ बाप, और कहीं पर तो ऐसा मसला है कि बेटियां भी घास नहीं डालती, बहन भाई कहीं पर एक है तो माँ बाप से इनाम और दुश्मनी है। यतीम के लुहा भी माना है जिसके कोई दुख और सुख में शरीक ना होता हो। और यहां पर कुरान ने यह तो नहीं कहा कि मैं इस्तिलाही और फिकी और शरी यतीम के बारे में कह रहा हूं। याद रखिए कुरान का नुज़ूल खुसूसी होता है और माना उमूमी होता है, माना में उमूमियत है, माना के अंदर कयामत तक लोग आएंगे, अगर चाहिए आयात तैयबा किसी एक शख्स के लिए तोड़ना जरूरी है। आयात का नुज़ूल खुसूसी होता है, माना उमूमी होता है, खुसूसी का मतलब किसी एक वाकया के लिए, एक बंदे के लिए, खानदान कबीले के लिए, मगर माना कयामत तक के लोगों के लिए है। बाबू क्या आपने नहीं देखा उसे जो धक्के देता है, तो जान छुड़ाता है,
किसे अल यकीन यकीन से। अगर रब जलाल की बात फिकी इस्तिलाई और शरी है तो फिर और फिक्र किया जाए कि जिनके बाप का साया उठ जाए। आप भाई हैं ऐसे बच्चे के, नाबालिग बच्चे के, आप बड़े भाई हैं, वो तो यतीम है ना। आप उस यतीम को अपनी गोद में ले लें, आगोश में ले लें, फारत में ले लें, भाई होने का हक अदा करें। अगर ऐसा कहीं पर माजरा और मामला नहीं है, आपके जहन में, आपके इलम में, आपकी नजर में कोई ऐसा यतीम है, इसका कोई वाली वारिस नहीं, आप कफील बन जाए, आप बाप बन जाए, सीने के साथ लगा ले। एक मर्तबा अगर शफ़क़त और मोहब्बत के साथ हाथ फेरे, मुझे तो नहीं पता, अदब किदा को तो नहीं पता, पूरी दुनिया भी लगे तो उसको नहीं पता तो उसमें अजर कितना मिलना है। हाँ, हमारे आका और मौला ने इरशाद फरमा दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस आदमी के हाथ के नीचे जितने बार आए अल्लाह तबारक व तआला उतनी नेकियां बढ़ा देता, हजारों साल का अजर मिलता है यतीम के साथ शफ़क़त करते हो। अगर इससे मुराद लुहावी यतीम है, जिस तरह के सूरतुल बलद में फरमाया वमा अदराका मल अकबा फज़्र अकबा, तुम क्या जानो घाटी क्या है, तुम क्या जानो कि ये घाटी क्या है, खारदार वादी क्या है, ऐसी वादी के जहां पे नुकीले पत्थर हो, जहां पे कांदे हो, खारदार हो, बस गुजरना नामुमकिन हो, उसे आकाबा कहते हैं। आकाबा उला, आकाबा सानिया, वो मक्का शरीफ के अंदर जहां पे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और मदीना से अंसार आए, उसको आकाबा कहते हैं। वो बड़ी पोशीदा जगह थी और कुफार की निगाहों से छुप कर वो मदीना हो रही थी, अंसार मुलाकात कर रहे थे। इसी आकाबा उला और आकाबा सानिया सीरत के अंदर लिखा गया। आकाबा का मतलब है मुश्तल घाटी। नवमा अदरा कमल आकाबा, तुम क्या जानो कि आकाबा क्या है, तो क्या जानो, खुद फरमाया फक्त और आकाबा गुलामों को आजाद करना, ये बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है। आदमी खुद जख्मी हो जाते हैं, माल लगाना पड़ता है, कुतरना करना पड़ता है, पता नहीं क्या कुछ करना पड़ता है। आज कितने जिलों के अंदर मौजूद है, आज गुलाम नियत का दौर तो नहीं है लेकिन बेकसूर जिनका कोई जुर्म नहीं, आज जेलों के अंदर मौजूद है। अल्लाह ने आपको माल दिया है, आपको सलाहियत दी है, आपको कुव्वत दी है, आपको ताकत दी है। अगर आप किसी एक भाई के बच्चे को वहां से निकाले जिसका कोई जुर्म नहीं, उसने कोई ज्यादा नहीं की किसी बात, इसने कभी टूटा जूता भी नहीं चलाया, जो बेगुनाह है, अगर आप उस पर शफकत करें, सीने से लगाए, उसकी मुश्किल को दूर कर दें, तो अल्लाह फरमाता है ये बड़ी मुश्किल काम तुमने इस रख जान दिया। आओ कि तो आम थी यौ बिन सी बस बाबा, जब किसी में मुश्किल बन जाए उस दिन किसी को खाना खिलाना अपना हाल नहीं है। यतीम अंसा मखरबा, गुर्बत वाले यतीम के साथ सीधा रहमी करना, उसे खिलाना पिलाना करना बड़ा मुश्किल मामला है। ऐसी भी मौजूद है हमारे पास वारदात के बाहर तो खिलाएंगे पिलाएंगे यतीम खाने चलाएंगे, मदरसे आबाद है, घर के अंदर जो यतीम मौजूद है उनकी खबर ही उनका कोई लोग सुनने वाला नहीं, पास बैठने वाला नहीं, जाएंगे भाग भाग कर हज करने के लिए, सुभान अल्लाह क्या बात है अल्लाह की कसम, अल्लाह तआला सब कुछ साथ अल्लाह जो घर के अंदर हाजिर होता है उसकी परवाह, उस काबे को हर रोज माजरा पुष्ट करते हैं, उसकी कदर ही कोई नहीं। अल्लाह की इज्जत की कसम, अपने बाप के जूतों पे हाथ रखे, बात कह दूं आगे, आप बड़े परेशान बैठे हो। आज मेरे बॉस बोले ने क्या बोल भी और ना सूफी और सूफी और दादा पढ़ के जन्नत पहुंचा दे तो बोल भी और जन्नत जन्नत पुरा ना। मैंने कहा मेरा है भी मौजूद सूरह अल माऊद, नहीं भाई नहीं, ये शरीयत और तरीका दोनों जुदा नहीं है, जहन्नम का मज़मून कुरान के अंदर मौजूद है, ना होता रब्बे काबा की कसम कोई बोल ना बयान कर। हम इतने शीतल होते, हम इतने ही नरम दिल होते
और इतना हमारा मिजाज शायस्ता चुस्त और पकीदा होगा, तैयब ताहिर होता, तो फिर हम भी उंगली पकड़ के खुद भी जन्नत में चले जाते। आप देखिए क्यों किसी को धोखे के अंदर रखते, यतीमन ज़ाहा करवा, जो गुर्बत वाले रिश्तेदारों में से जो यतीम है उनको खिलाना, उनको पिलाना, उनके दुख सुख सुनना बहुत मुश्किल है। हम घंटों बातें सुनते हैं अपने यारों की, दोस्तों की, माँ बाप की, नहीं तौफीक होती तो माँ बाप के पास बैठो। अगर वो थोड़े से सख्त मिजाज हो, अगर उनकी जबान थोड़ी सी सख्त हो जाए, अस्तग़फ़िरुल्लाह, फिर तुम्हारा पारा देखने वाला होगा। अच्छे खासे दीनदार लोगों को मैंने गालियां देते हुए सुना, ये बहुत बड़ी नेकी है। अपने माँ की बात सुनना, बाप के पास बैठना, हौसला अफजाई करना, पुरानी वैसे बात है। मेरे दोस्त है तो वो ईद वाले दिन शकीन था मेरा, तो वो मिलने के लिए मुझे आए थे। मैंने पूछा ये आपके भाई हैं, दो आदमी, मैंने पूछा ये आपके भाई हैं, कहते ये मेरे दोस्त हैं। बहुत शुक्र, कोई बात नहीं, चले गए। आज इस मामले को कई साल हो गए, कपड़े एक जैसे, जूते एक जैसे, पूरी सेटिंग जो भी उन्होंने करना था वो सारा माजल्ला, दाढ़ी शेव का स्टाइल भी जो बनाया वो भी एक जैसा, सब कुछ एक जैसा था, घड़ियां एक जैसी। दोस्ती के लिए निभाने पर आए तो क्या उत्सव करते हैं। और अजीब इत्तेफाक है, चंद दिनों के बाद रावली में उनकी दुकान थी, तो मैं वहां से गुजरा था, मैंने कहा चलो मैं सलाम दुआ करता चलो, तो चला गया वहां भी सलाम दुआ करते। इतनी देर में एक शख्स वहां पे आया, तो बड़ी स्कीम जैसी उसकी हालत, और आके सब्जी लेने के लिए आया, गोश्त का कारोबार है, और सब्जी की दुकान भी बिल्कुल साथ ही, दोनों दुकानें बिल्कुल मिली हुई थी, गोश्त वाली और सब्जी वाली। तो उसने आके बड़ा बेतकल्लुफ अंदाज के अंदर, सख्त लहजे के अंदर उससे बात की, तो वो दांत पीसता रहा और कुछ गुड़गुड़ाता रहा, और साथ क्या कुछ चीजें सब्जी की डाली, उनको तोला और बड़ी सख्ती के साथ उसको देखे। तो कुछ देर दूसरी माँ साहब ने तो मैंने पूछा ये बाबा कौन था, तो कहते मेरे पिता। तो मैंने कहा मम्मी साहब ने इस तरह उसे नाम को नहीं चाहिए पता, दिमाग खराब हो जाता, मैं कोई लफ्ज नहीं इस्तेमाल कर सकता, मस्जिद में बैठा हुआ उधर से कुरान में। فذلك الذي يدعو اليتيم, एक यतीम इस्तिलाही है, शरी है, फिकी है, उसको सीने के साथ लगाना बहुत बड़ी इबादत है। और एक लुगतन माना के एतबार से यतीम है, वो यतीम तो नहीं है, इतलाक नहीं होता शरीयत का उसके ऊपर, लेकिन माना के एतबार से अकेला रह जाने वाला, जिसके साथ उनको सुख में कोई शरीक ना होता हो। فذلك الذي يدعو اليتيم, आपने नहीं देखा उस बेपरवाह इंसान जो यतीमों को धक्के देता है। माँ बाप के लिए जगह कौन है, जो उन्होंने मेहनत करके घर बनाया वहां रहने के लिए पल बुला नहीं देगा कौन। वला यकुतु अला तआम المسكين, महबूब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बंदे की तरफ नहीं देखा जो खुद भी नहीं खिलाता और लोगों को मसाकीन के खिलाने पर उभारता भी नहीं है, खुद नहीं खिलाता, बकरीन है, कंजूस है, या हाथ तंग है, खिला नहीं सकता, दोनों सूरतें हो सकती, खुद खिलाने की ताकत नहीं रखता, खुद खिला नहीं सकता, बुखार की वजह से, कंजूसी की वजह से, या वैसे उसके पास खिलाने के लिए कोई चीज नहीं है, तो उस बंदे को क्या करना चाहिए। वो औरों को कहे, वो औरों की रहनुमाई करे, उनको बताए कि यतीम है, प्यास रहा है, गरीब है, नदार है, तो खुदा की कसम 100%, 500%, 1000, 90%, ये खुदकुशी के मामला खत्म हो। अपनी पूरी औलाद को जहर का प्याला पिला दिया बाप ने, कभी मां ने, मां बच अपने बच्चों और बच्चियों समेत दहर के अंदर कूद पड़ी। और पिछले सालों में वो ऐसे भी वाकयात आए कि सभी माओं ने अपने बच्चों के गले में प्ले कार्ड लेकर ब्रेथ रोक के लगा दी, खुदा की कसम जी सेंटर न बने, झूले न रखे जाए बाहर। अगर हम सही मानों में अपनी सरकार की और फितराने की और सरकार की तकसीम जारी कर दें, हम हज पे जोर कम डालें और सरकार पे जोर ज्यादा डालें,
हम बहुत बड़ी बड़ी महाफिल 50-50 उम्र के थी और उस बस्ती के अंदर कितने लोग होते हैं जिनके पास छत नहीं होती, मिस्कीन से मुराद क्या है, जिसके पास खाने के लिए शरई मिस्कीन तो वो है एक वक्त का, रात का खाना खा लिया तो सुबह का नाश्ता नहीं, नाश्ता कर लिया तो दोपहर का नहीं, दोपहर को खा लिया तो रात का कुछ भी नहीं है, वो मिस्कीन है शरई के बाद। मगर मिस्कीन के एक और माना है वो जमाने में पिसा हुआ वाशर जिससे अपनी वाशर जिसकी तरफ अपनी पीठ करते वो है मिस्कीन। लोगों के पास घर नहीं है रहने के लिए, इससे नीलाम हो जाती है, हमारे अजीजों का रिश्तेदारों में मौजूद है तब तक की ठोकरे हमारे बैग में ही खाते हैं, बड़ा बेहतरी तोफीक नहीं होती, दाएं बाएं न जाने कहां कहां पैसा सरफ करें, लेकिन उनको एक मकान बना के छत बना के देने के लिए तैयार नहीं है। कितनी बड़ी बेटी है जो की इज्जत मकबूल होगी, सोचते तो फरमाया कि आपने उसकी तरफ नहीं देखा जो मिस्कीन को उभारता नहीं है खाने पर, और फिर कहीं जाकर कहा फवैलुल लिल मुसल्ली, नमाज बहुत बड़ा फर्ज है, बड़ा अहम है, हमारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की बोलिए ना क्या है, मैं ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरे सहाबा मुझे तुम्हारी दुनिया से तीन चीजें पसंद हैं, मलकुहा बीवियां खुशबू और नमाज के अंदर मेरी आंखों की ठंड, ये तीन चीजें मुझे पसंद है तुम्हारी दुनिया के। आज हमारी औलाद की उम्र 25-30-35-40-40 साल के फखर के तौर पर बताते हैं जी मेरी उम्र 40 साल है, जब लड़का हो वही 40 साल के अंदर चल 10 साल करीब लोगों से पहले के निकाल दिए 30 साल, बाबा तूने कैसे गुजारे छोटे के दौर दराज हो रही। फवैलुल लिल मुसल्ली नमाजियों की हलाकत का और उनका अंजाम बाद में बयान किया, और नमाज वो है जो आंखों की ठंड है, और हुजूर फरमाते हैं इसको तीसरे नंबर पे उन्होंने बाबा ने बयान किया, मैं तुम्हारी दुनिया में मुझे मनकूहा बीवियां पसंद है, क्या मतलब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद निकला करते लोगों को बांटते जो तुम्हारे कबीले में जो तुम्हारे मुआशरे में जो तुम्हारे खानदान में गैर शरीयत का लोग है उनके निकाह कर दो, इतना महंगा कर दिया, इतना महंगा कर दिया, हम किसी की बेटी को घर लाने के लिए तैयार नहीं है। और साहब जी सानू तो जेहद नहीं चाहिए, बाबा जे तेनू नहीं सी चाहिए तो तू पहला जेहद बना के रखना मेनू वास्ते, क्या आपको और मुझे नहीं पता कि ये मुआशरा डिमांड करता है, नो झेल नो बेटी चलो छुट्टी बरात उठ चली जाती है, आपने झेल नहीं दिया, झेल तो दिया फला चीज नहीं दी गाड़ी नहीं दी, और तुम बेटी का रिश्ता करने नहीं कहा सुन्नत तरीका करने के लिए आए हो या वो मांगने के लिए आए हो झोली पिलाने के लिए आए हो, भिखारी बन गए सारे के सारे, सोच इतनी पस्त हो चुकी है हमारी, हालांकि ये घर का सारा निजाम फर्नीचर का सुई तक लाना मुहैया करना बेटी और बेटी बाबू की जिम्मेदारी नहीं है, ये बेटे की जिम्मेदारी है, वो पहले झेस का सामान पैदा करे, मौले कहना अली को मुतदा कर रब्बुल आलमीन तेरी बात में खिदमत में निकाह का अर्ज करने के लिए तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले झेस इकट्ठा करने का, क्या घर में कोई चीज है आजकल मेरे नबी है फातिमा का आसरा भी मुस्तफा है, मखदूमा एक सौ जा मखदूमा कायनात मखदूमा सागर है सैयदतना हजरत फातिमा जहरा भी सलामुल्लाह ताला अलैहा मेरे नबी की मोहताज है, जिस बात को इतना उभार दे माज अल्लाह दीन पीछे रह जाए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता, तो हजरत अली जो मुतदा को खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाला तो हुजूर की जिम्मेदारी थी उनका निकाह भी करना, तो पहले वो कोजिला तरकीब देखे, गैर सिखाता है ये दीन, खुदारी सिखाता है ये दीन,
बेकारी नहीं बनाता, देने वाले को अल्लाह पसंद करता है, उसको जरूर पसंद करता है, लेने वाले को नहीं करता। पहले सिरा तोहफे में अता फिर फरमाया को जब पैगाम लेकर आया कोई चीज है घर में हुजूर एक चीज है जाओ उसे फरोख्त करो, वो लेकर आया हुजूर मैं आप जाओ उसे फरोख्त करो, फरोख्त करके फिर ला के दे हुजूर की गोद के अंदर डाल दिया, मैं ये लो ये घर का सारा सामान ले लो, ये घर का फला सामान पूरा करो और ये हक महल के पैसे दो। वो जो घर के अंदर सामान हुजूर ने वो जो चक्की तैयार की, वो जो तकिया दिया, वो जो साजो सामान दिया, वो जो चटाई थी, वो हुजूर ने अपनी तरफ से बजाहिर जहेज तैयार नहीं किया था, उसमें ताबील की, उसमें ताबील की, ताबील क्या की, वो जीरा थी, खुद बेच के जहेज का सामान मंगवा सकते थे, ला सकते थे, फिर वो देते अपनी बेटी को, नहीं ताबील ये की कि वो जीरा हजरत मौला कायनात को दी और मौला कायनात से कहा तेरे पास कुछ है या रसूल है, मैं क्या है, कहा हुजूर मेरे पास जीरा है, समझिए आप तरकीब को, खुद कफील भी थे लेकिन इसके अंदर इतना बड़ा पैगाम था। हजरत आयशा पाक आई, कोई कुर्सी लेकर आई थी घर से, क्यों नहीं उनका जहेज मुझे बयान करके बता दिया कि सिद्दीक अकबर सरदार है, क्यों नहीं जहेज दिया अपनी बेटी को, सरदारों की बेटियां हैं हुजूर के घर के अंदर, कोई पीढ़ी लेके आई हो घर से, बूढ़ा लेके आई हो, नहीं हुजूर ने बना के दिया, हुजूर ने बना के दिया घर, महबूब अलैहिस्सलाम ने बना के दिया सारा सामान। तो बाहर कैफ आ चुके, इतना मुश्किल हो गया तो किसी बेटी के सर पे भी हाथ रखना बड़े हज्जों का सवाल, खुद करे तो सुभान अल्लाह वरना औरों को तहदीब देना है, भला या खुद आला अपने फिर फरमाया फवैलुल मुसल्लीन बर्बादी है हलाकत है नमाजियों की, अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना इसमें मौसूल है और इसके मतलब में से वो है वो नमाजी सारे नमाजी नहीं वो नमाजी के जो गफलत और सुस्ती बरतते हैं नमाजों से, कभी पढ़ लिया कभी कम हो अच्छा कह दे पढ़ो फिर पढ़ ले अभी बड़ा टाइम पढ़ो अभी तो अजान नहीं कोई बात नहीं وَعَقِيمُ الصَّلَاةَ وَعَاتُ الزَّكَاةَ وَلْقَعُوا مَعَرْرَاجِعِينَ نماز کی فرضیت اور وَلْقَعُوا مَعَرْرَاجِعِينَ کے اندر جماعت کے ساتھ پڑھنے کا وجوب ہے گھر میں پڑھ لی دکان میں پڑھ لی اور جان بوجھ کر مسجد کی جماعت کے اندر شامل نہ ہوئے واجب کے اندر گناہ واجب کے اندر گناہ کبیرہ ہے اور حرام ہے घर में पढ़ ली नमाज हो गई जुअलत लिय अल-अर्द मस्जिद व तहूरा मैं मेरे कदम क्या लगे हैं जमीन पर अल्लाह तबारक व तआला ने जमीनों को और आसमानों को फजाओं की हवा को पाक कर दिया नमाज हो गई लेकिन वाजिब अदा न हुआ मस्जिद का हक अदा न हुआ ये भी है घर में पढ़ ले दुकान में पढ़ ले मस्जिद में आई ना ये भी साबून है अल्लज़ीन हुम शुराऊ आपने उनको नहीं देखा जो दिखलावे के लिए अमल करने टोपी भी पहनेंगे तो दिखलावे के लिए कपड़े पहनेंगे तो दिखलावे लोग क्या कहेंगे लोग क्या कहेंगे लोग क्या कहेंगे कहते ना जो कहते हलाल को नहीं छोड़ना मेरे भाई हराम के पीछे ना भागना लोगों के लिए अजीजों का रिश्तेदारों के लिए बीवी बच्चों की खातिर हराम कारी में मुबतला ना होगा सब छोड़ जाएंगे यो मयफुल बात को मिलता है व उम्मे ही बात ही है व साहिबात ही बात ही व साहिबात ही बात ही नफ्से नफ्सी का आलम है कोई उसी का नहीं बनेगा दिखलावे के लिए सब करो और दिखलावे के लिए बैंक से लोन लेना पड़े तो ले और फिर वहां पे सूद देना पड़े तो दे देते देना पड़ता है देगी तूने भयम नाउन अल माउन क्या आपने नहीं देखा कि जो रोजमर्रा छोटी छोटी बरतने वाली चीजों से मना करता है माउन के माना है घरों के अंदर इस्तेमाल होने वाली छोटी छोटी चीजें कोई नलकी लेने के लिए पड़ोसन आ गए लाइट खराब हो गई जो हमारे माशरती मामला और मसाइल है लाइट खराब हो गई तो किसी ने कहा एक दिन के लिए लाइट हमें दे दे पाइप भी लगा ले पानी दे दे सुई धागा दे दे हमें उस दौर के अंदर वो आग का बड़ा सिलसिला था मैं जिसने दुनिया के अंदर किसी को आग दी अल्लाह तआला उसे आग में ठंडक का दाव फरमाए क्या मतलब वो आग बड़ी मुश्किल होती थी जलानी लकड़ियां इकट्ठी करनी फिर वो सारे साधु समाज का मामला ये छोटी छोटी चीजें माउन है
देखिए शुरू कहां से हुआ, कयामत को छुड़ाने के जिक्र के फौरन बाद लोगों के मखलूक के हुकूम को बयान किया, और इस आयत का और इस सूरा का इंजाम और इख्तिताम भी अल्लाह ताला ने उसी चीज पर किया है। रोजमर्रा के मामला लोगों के लिए दरवाजे बंद न करो, तो बर्फ लेने के लिए आ जाता है, हम तो सात आसमान में उठा लेते हैं ताकि बुद्धो जब जरूरत पेश आएगी तभी तो मांगने के लिए बेचारे आए ना तुम्हारे पास। अपनी अपनी चीज को देखते हो, उनकी जो मजबूरी है उनको नहीं देखते। इस तरह की छोटी छोटी चीजें जो मांग ली जाती हैं, इससे भी बरतने की चीजों से जो मना करे, गाड़ी लेने के लिए भाईजान जरा गाड़ी दीजिए, और इस्तेमाल करने वाले को भी मुकम्मल हया के साथ इस्तेमाल करने चाहिए। बजाना ना पी रहे हो तोड़ फोड़ के आते बढ़ाते नुकसान करें, पेट्रोल तो पाने ही नहीं रहते पाकि गड्डी खड़ी करें। सारी चीजें अखलाक है भाई, अखलाक अगर मांगता है गाड़ी उसकी जरूरत है, कोई भी उसको मसला होगा बेचारे का उसको दे दे, और फिर जो लेके जाने वाला वो मुकम्मल एहतियात, फिर आगे उसके फिक्की और बहुत सारे मामला और मसायल है वक्त दामत में उनकी गुंजाइश। वयमनउन अलमाऊ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने उस बदनसीब को नहीं देखा जो बरतने की और इस्तेमाल होने की काफी छोटी छोटी चीजों से अपने पड़ोसियों को अजीजों को रिश्तेदारों को मना करता है, जिसके अंदर नुकसान ना हो दीन का और दुनिया का, वो बरतने के लिए देर कर। मैं मोबाइल का मशवरा नहीं दूंगा आज के हवाले कि आप कॉल करने के लिए किसी को दे रहे, आज जब आप मुकम्मल एतमाद है और बड़ा कोई करीबी है तो एक लालच। तो ये अखलाक है जो अल्लाह ताला ने इस सूरह मुबारका के अंदर बयान किए हैं। ये आखिरी सूरह मुबारका है जो लोगों के पुरजोर हुकूक को बयान करता है, मुआशरे के अंदर निखार आता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कुरान और सुन्नत में बहुत असर होने और कुरान और सुन्नत के मफाहीम को और अनावीर को समझने की तौफीक अता फरमाए, और ये कम अज कम हफ्ते में आपके पास बहुत बड़ा मौका होगा, कहीं ज्यादा घंटा नहीं 40-45 मिनट, ज्यादा से ज्यादा 1 घंटा। तो अव्वल ताकर गुफ्तगू को सुनने का शियार बनाए, अल्हम्दुलिल्लाह बोला माँ भी मेहनत करते हैं, हमें भी मालूम है, हमें इस चीज़ का इदराक है और एहसास है इस चीज का कि आप सुनने के लिए आते हैं, हम भी भरपूर तैयारी करते हैं और पूरा हफ्ता तैयारी करते हैं इस्लाही तबलीगी और अखलाक के इतबार से जो उमदा गुफ्तगू हो, पैगाम हो, बयान करना, वो सुनना, दिलचस्पी का इजहार करना, ये आज की बहुत बड़ी जरूरत है। अपनी औलादों मस्जिदों के साथ उलमा के साथ इनको वस्ता करें, अटैच करें, ये दोस्ती इंशाल्लाह यहाँ भी काम आएगी। और अल्लाह ताला हम सबको कुरान सुन्नत का सही मार्ग में समझ को फरमाए। आमीन। अल्लाह